बर्तमान बड़ खबर जहाँकि पाणीपाग को नहीं बड़ सूचना नुआ अपडेट पुणी मोड़ नहीं छत्तीसगढ़ मुहां होची घूर्णिबलय काली राति बदल पाग बालेश्वर मयूरभंज सावधान सेपटे तांडव रचुची बात्या गैब्रियल आ सेपटे पुणी प्राकृतिक तांडव लीला ब्राजिल रे भीषण वर्षा 24 मृत एपटे राज्य में शीत ओभार कालीठू बदल पाग वर्षा नहीं संभावना आग को निया वर्षा बढ़िबो ताती घर बाहर मना। हेलो फ्रेंड्स मु शक्ति आप देखुंत नरसिम्हा क्रिएशंस तेज नहीं कौन रही डिटेल्स इनफॉरमेशन आज वीडियो रे आम जानिबा ता पूर्व वीडियो को लाइक करंतु जदि पारुचंती आपनकर सांग साथी मानको वीडियो को शेयर करनियतु जदि फ्रेंड्स आपण माने हमर ए चैनल ले नुआ ही वीडियो देखुंती पूर्व केबे भी सब्सक्राइब करनाती तेबे निहाती चैनल को सब्सक्राइब करे सहित पाखे आस्तुवा बेल आइकन को बजाय रखतांतु। तेबे राज्य रे आज ठारू शीत कमिबो तापमात्रा बढ़िबो आ एपटे अभ्यंतरण ओडिशा उपरे सक्रिय थिबा घूर्णिबलय गतकाली छत्तीसगढ़ और यार पार्श्ववर्ती अंचल में सक्रिय रही यार प्रभाव में आज राति सुधा उत्तर ओडिशा सह दक्षिण ओडिशार किछि अंचल में वर्षा हो भुवनेश्वर पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पूर्वानुमान करिछि। घूर्णिबलय प्रभाव में राज्य में आज अधिकांश स्थान में पाग मेघुआ बा आंशिक मेघुआ रही तेज खरा प्रकोप कम रही छत्तीसगढ़ और संलग्न अंचल उपरे रही घूर्णिबलय प्रभाव में राज्य में मेघुआ पाग देखा एवं अस्पष्ट होता बेले आसंता काली ठारू राज्य में पाग बदलिबो। एबे राज्यर सर्वनिम्न रातिर तापमात्रा बढ़िबार लगी राज्यर सर्वनिम्न तापमात्रा गतकाली राति दारिंगबाड़ी ठारे 11 डिग्री रेकर्ड होइछे। आदेश फुलबाणी में 14.5 डिग्री रही बेले दैत्य नगर में 20 डिग्री ऊपर रही कटकर सर्वनिम्न तापमात्रा 20 डिग्री और भुवनेश्वर सर्वनिम्न तापमात्रा 20.4 डिग्री रही से केन्दुझर बारिपदा और भवानीपाटना ठारे हालकारू मध्यम धरणर कुहुड़ी देखा मिलता। तेज आसंता 4 ରୁ 5 दिन मध्य राज्यर तापमात्रा रे विशेष परिवर्तन संभावना नथिबा बेले राज्यर किछि अंचल रे वर्षा हेबो। तेबे पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षरु कुआ जायछि जे एही भली तापमात्रा राज्यर किछि दिन जारी रहिबा परे धीरे धीरे शीत कमिबो और गरम बढ़िबो। तेबे आसंता काली राजधानी भुवनेश्वर दिनर तापमात्रा 32 डिग्री और रातिर तापमात्रा 19 डिग्री आखपाख रहिबो। सकाळु हल्का कुहुड़ी पड़िबो और राज्यर किछि स्थान रे वर्षा होई पारे। आ सेपटे न्यूजीलैंड रे तांडव रचुछि बात्या गैब्रियल आहरी अधिक भयंकर हेबा नै सूचना रही बात्या भितर आसी भयंकर भूकंप आगक आहरी अति भयंकर हो पारे बोली सूचना रही बेले एपटे प्रकृति पुणी थे निजर तांडव लीला देखाई एथर ब्राजिल में व्यापक ध्वंस घटाई। ब्राजिल दक्षिण पूर्व उपकूलवर्ती अंचल में प्रबल वर्षा हेतु बन्या और भूस्खलन में अति कम 24 जनकर मृत्यु घटी। अंचल में रिलीफ और उद्धार कार्य चालू रही।